हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शुभम और आपका स्वागत है मेरे कुकिंग चैनल में। और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं बच्चों के लिए होममेड नेचुरल कॉफ सिरप की रेसिपी। और ये बिल्कुल नेचुरल है, आयुर्वेदिक कह सकते हैं आप इसे। और सबसे बड़ी बात कि ये ऑर्गेनिक है। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए ताकि औरों को भी इसका फ़ायदा मिल सके। और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए बनाते हैं बच्चों के लिए होममेड नेचुरल और ऑर्गेनिक कॉफ सिरप। इसके लिए हमें सिर्फ दो चीज़ों की ज़रूरत है, पहला अदरक और दूसरा हनी और अदरक यहाँ पे दोनों ही मैं ऑर्गेनिक इस्तेमाल कर रही हूँ। और ये जो हनी है यहाँ पे मैं रॉ हनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। इस रेसिपी के लिए रॉ हनी सबसे बेस्ट होता है। और अगर आपको रॉ हनी ना मिले तो आप फ़िल्टर्ड हनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आप यूएस में रहते हैं तो आपको फार्मर्स मार्केट या फिर amazon.com पे रॉ हनी मिल जाएगा। और अगर आप इंडिया में रहते हैं तो ये जो आयुर्वेदिक दवाओं की दुकानें होती हैं वहाँ पे ये मिल जाना चाहिए, या फिर एक बार amazon.in पे भी ट्राई कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले करना क्या है, अदरक को अच्छे से धो के साफ़ कर लें। आप चाहें तो इसका छिलका भी हटा सकते हैं। और उसके बाद किसी ग्रेटर से इसको ग्रेट कर लेंगे और उसके बाद इसका हमें जूस निकालना है। क्योंकि बहुत कम क्वांटिटी में बनाते हैं इसलिए आप इसे मिक्सर ग्राइंडर में पीस के इसका जूस नहीं निकाल सकते। इसलिए इस तरीके से इसको बारीक घिस लें और उसके बाद किसी साफ़ सूती के कपड़े में डाल के प्रेस करके इसका जूस निकाल लें, या फिर हाथ को अच्छे से धो के साफ़ कर लें। और उसके बाद आप अपने हाथ से ही इसको प्रेस करके इसका जूस निकाल सकते हैं, देखिए इस तरीके से। और उसके बाद जो ये अदरक का पल्प बच जाएगा उसे आप सब्जी बनाने के वक्त जो मसाला यूज़ करते हैं उसमें डाल सकते हैं, या फिर चाय बनाने में यूज़ कर सकते हैं। तो इसे भी फेंकने की ज़रूरत नहीं है। अब ये अदरक का जूस रेडी हो गया। अब इसमें से जो थोड़ा बहुत पल्प आ गया है इसे भी इस तरह से चम्मच से निकाल लें। और अब करना क्या है कि इसे बराबर मात्रा में हनी के साथ मिलाना है। यानी कि 1 चम्मच अदरक का रस तो 1 चम्मच शहद इसमें डाल के मिलाना है। और बस आपका होममेड कॉफ़ सिरप रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने 1 चम्मच अदरक का रस लिया है और इसमें उसी चम्मच से 1 चम्मच ये हनी डालूँगी मैं। और हनी लेते वक्त ध्यान रखें कि ऐसा ना हो कि बिल्कुल हीप करके आप शहद लें। बिल्कुल चम्मच से लेवल में इस तरह से ही लें ताकि बराबर मात्रा में दोनों हो। और उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर दें ताकि ये शहद और अदरक का रस बिल्कुल एक जैसा हो जाए मिलके। ये देखिए इस तरीके से, इस तरह का दिखेगा जब ये दोनों अच्छी तरीके से मिल जाएगा। और आपको मैं बता दूं कि इसे देना कितना है। तो जो 1 से 3 साल तक के बच्चे हैं उन्हें आप 1 छोटी चम्मच सुबह और 1 छोटी चम्मच शाम में दे दें। और अगर ज़्यादा सर्दी खांसी है तो आप एक बार दोपहर में भी थोड़ा सा इसे दे सकते हैं। और बिल्कुल फ्रेश बना के दें, इसे बना के स्टोर ना करें। और मैं जनरली इस तरह के ओरल सिरिंज से बच्चे को देना प्रेफर करती हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा कड़वा लगता है अदरक की वजह से। तो चम्मच से दवाई देते वक्त कई बार बच्चे दवाई गिरा देते हैं, तो मुझे ओरल सिरिंज से दवाई देना बच्चों को सबसे बेस्ट ऑप्शन लगता है। और इस तरह का ओरल सिरिंज आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। और 1 से 3 साल तक के बच्चे को 2.5 ml सुबह और 2.5 ml शाम में दे दें। और जो 3 साल से बड़े बच्चे हैं उन्हें आप 5-5 ml सुबह और शाम दे सकते हैं। और जो हम एडल्ट्स होते हैं उनके लिए भी ये कॉफ़ सिरप बहुत ही इफ़ेक्टिव होता है। तो दिन में 4 बार करके ले सकते हैं 5-5 ml। और बहुत जल्दी सर्दी और खांसी में राहत मिलेगा। इवन पहले दिन से ही आपको फ़र्क दिखने लगेगा। तो 2 से 3 दिन में आपकी सर्दी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी बगैर किसी बाहरी दवा लिए हुए। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट टाइम सर्दी खांसी में डू ट्राई दिस रेसिपी। और मुझे कमेंट में लिख के बताइए कि कैसा लगा आपको ये होममेड कॉफ़ सिरप, कितना इफ़ेक्टिव रहा। और हमेशा की तरह अगर ये रेसिपी आपको पसंद आए तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।